everyone, how are you? My name is Sanjana and today in this video I'll be sharing with you guys कि आपको जल्दी जल्दी within seconds अपने हिकअप्स इन द सेंस हिचकी जो हमें आती है ना खाना खाने के बाद जल्दी जल्दी जब हम खाना खाते हैं तो उसको कैसे गेट रिड ऑफ करना है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, यू हैव टू टेक जस्ट हाफ अ स्पून ऑफ शुगर एंड वो आप खा लो। विद इन सेकेंड्स इट विल बी गॉन, ओके। ऑन दी अदर हैंड, जैसे अगर आपको शुगर खाना अलाउड नहीं है और फॉर सम रीज़न आप नहीं खा सकते, आपके पास अवेलेबल नहीं है, बस 2 सिप ऑफ वाटर ले लो एंड इट विल बी ऑल सॉर्टेड, ओके। एंड अगर आप दोनों ले सकते हो तो दोनों एक साथ ले लो। डन, बाय।